तो फ्रेंड्स देखें, मैं अभी अपनी जगह पे बैठा हूँ और आहिस्ता आहिस्ता से सारे कबूतर गए हैं अंदर। और वो देखें, वो जो ऊपर अपनी इन्होंने स्टिक बनाई हो ना, वहाँ पे जाके बड़े मज़े के साथ जाके बैठ गए हैं। हालांकि मैंने अभी इनको बंद करने का कोई प्लान नहीं बनाया था, लेकिन सारे एक गया है और बाकी भी उसके पीछे पीछे चले गए हैं। तो वो देखें, लकी अभी दरवाजे पे बैठा हुआ है और लेकिन बाकी जो हैं वो उस वाली स्टिक पे जाके बैठ गए हैं। खरगोश हमारे यहाँ पे खाना पीना करके सब चारा इनको मैंने डाला था, वो खा के और बैठ गए हैं बड़े मज़े के साथ। और ऑस्ट्रेलियन बजीज हमारे ऊपर ही लगे हुए हैं खाना खाने के लिए।